आज कुल्थी दाल में रसम बना रही हूँ, जिसे आप सूप के बदले में आपको फीवर या कोल्ड होते वक्त पीने से आपकी गले को आराम मिलता है। कुल्थी दाल बॉडी की मेटाबॉलिज्म को इंक्रीज़ करता है। ये रिच इन न्यूट्रिएंट है। इसमें प्रोटीन, फाइबर, पोटेशियम, आयरन होते हैं। रसम बनाने के लिए कुल्थी दाल को 2 घंटे तक पानी में भिगो के रखना है। इमली की पल्प को निकालने के लिए उसे आधा घंटा तक पानी में भिगो के रखेंगे। इस प्रोसेस को जल्दी करने के लिए आप गर्म पानी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हींग को भी मैंने इमली के साथ ही भिगो के रख दिया है। टमाटर, करी पत्ते, धनिया को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। लहसुन को रफली पील ऑफ करेंगे। जीरा को पाउडर कर लेंगे। काली मिर्च को भी पाउडर कर लेंगे। ध्यान में रखिए, लहसुन का पेस्ट नहीं करना है। उसकी फ्लेवर को निकालने के लिए थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। हरी मिर्च को भी क्रश कर लेंगे। यहाँ पे मैंने हल्दी का पाउडर बना रही हूँ। आप चाहो तो इंस्टेंट पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुल्थी दाल को फाइन पेस्ट होने तक ग्राइंड कर लेंगे। इसे आपकी रोज़ खाने में ऐड करने से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, जैसे कि वेट लॉस को प्रमोट करना, हार्ट हेल्थ को इम्प्रूव करना, डायबिटीज़ को कंट्रोल करना, किडनी स्टोन को रिमूव करना एंड इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करने में भी मदद करता है। अब हमारी सारी इंग्रेडिएंट तैयार हो चुका है। इमली की पल्प को निकालने के लिए उसे हाथ में ही फ़िल्टर कर रही हूँ। उसमें ही थोड़ा सा और पानी ऐड करके उसका सारा पल्प निकाल लेंगे। धनिया की स्टेम को उसका फ्लेवर बाहर आने के लिए उसे अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे। इसमें कुल्थी दाल की पेस्ट को ऐड करेंगे। क्रश किया हुआ लहसुन एंड हरी मिर्च को ऐड करेंगे। हल्दी, जीरा, काली लाल मिर्ची का पाउडर ऐड करेंगे। हाथों में स्मैश करने से इसका टेस्ट अलग ही होता है। यहाँ पे मैंने तिल का तेल इस्तेमाल किया है। तेल गर्म होने के बाद उसमें सरसों का बीज, उड़द दाल, सूखी लाल मिर्च भी ऐड किया है।
करी पत्ते को डालने के बाद उसमें टोमेटो को डालेंगे। कुल्थी दाल एंड काली लाल मिर्च हमारी बॉडी की हीट को इंक्रीज़ करता है। उसे न्यूट्रलाइज करने के लिए इसमें टोमेटो एंड जीरा डाला है। टोमेटो मैश होने के लिए उसमें नमक डालेंगे। टोमेटो मैश होने के बाद उसमें इमली की पानी को ऐड करेंगे। 1 कप पानी भी ऐड कर रही हूँ। ध्यान में रखिए कि आप इसे ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। जब ये बॉईल होना स्टार्ट होता है तब इसे फ्लेम ऑफ कर लीजिए। फ्लेम से निकालने के बाद धनिया की लीफ पार्ट को ऐड कीजिए। इस पुराने डिश को आप लोगों के लिए ढूंढ निकाल के जैसे कि वैसे ही मैंने बनाया है, इसलिए 1 लाइक तो ज़रूर बनता है ना।